आगे आ गई है एक दवा इतूजा यह भी बहुत फ़ौरी ज़रूरत की एक ऐसी दवा है जिसका कोई बदल अब तक मेरे इल्म में नहीं आया ना ही गालबन एलोपैथिक में है रबा में ऐसे केसेस बहुत देखा करता था मैं कि एक बच्चे को सोखा हुआ है लेकिन उसके सोखे की खास ख़ासत यह है कि दूध पीता है भूख से और अभी गर्म ही मुश्किल से हुआ होता है तो आधा फट फटा हुआ और आधा कच्चा दूध कै कर देता है और पेट खाली होकर भूख असरदार पर कोई इस बीमारी का असर नहीं पड़ता फिर मांगता है और वैसे अमूमा कब्ज है या अगर असार है तो बहुत मामूली से जर्द रंग के लेकिन जिस तरह दाग से लगते हो ना इस तरह के असार होते हैं बाजफ़ा मुकम्मल कब्ज़ होती है एक बच्चा हमारे रबा के फर्जी उम्र हॉस्पिटल से आया जिसको तकरीबन एक महीने से ये बीमारी थी छोटी उम्र का बच्चा बिल्कुल और वो लगता था जैसे वो मौत से डराने के लिए वो बनाया होता है ना उन्होंने वो पंजर लगा के बिजली के पोलों पर तस्वीर होती है ऐसी शक्ल थी उसकी इतनी खौफनाक कि देख के डर लगता था और सिर बड़ा बड़ा और सब कुछ पिचका हुआ अंदर कुछ कोई जान नहीं थी और मां से उससे बहुत परेशान थी मैंने पूछा क्या हो रहा है उसने कहा यह हालत है कोई दवा काम नहीं कर रही किसी किस्म का इलाज फायदा नहीं बचता तो मैंने कहा इस साल भी आते हैं कब्ज है मुसलसल मु, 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 कब्ज है बल्कि डॉक्टरों ने कहा है कि हो सकता है ये नाली ही न बनी हो क्योंकि एक महीने से एक दफा भी इसको इजावत नहीं हुई उसको मैंने इफूजा दी और एक दिन रूदा तीन दफ़ा उसने दी है दूसरे दिन वो आई है उसने कहा कि पेट चल पड़ा है उल्टियां बंद हो गई हैं और एक हफ्ते के अंदर अंदर मुकम्मल से है तल्ला के से ये एक मिसाल है लेकिन ऐसे वाक्यात जब भी हुए हैं खुदा के फजल से हर दफा फायदा हुआ है फिर भी मैं ये नहीं कह सकता कि ऐसी यकीनी दवा है कोई जिसपे आप हल्फन कह सकें या तहदी कर सकें मगर ऐसी दवाएं हैं जो बाद सूरतों में अक्सर दफ़ा खुदा के फर्ज से अच्छा असर दिखाती हैं सूजा का इस बीमारी से ताल्लुक़ है और चूंकि दूसरे इलाज नहीं है और होम्योपैथिक में भी कोई दवा ऐसी इलामत में काम नहीं आती इसलिए इसको याद रखना बहुत ज़रूरी है मैंने एक्टिया मूसा का भी बताया था सीबीसी पूजा का उसमें भी वो सूखापन भी हो जाता है उसमें ये मैं बताना भूल गया था मगर ज्यादा सोखापान पाया जाता है एब्रोटेनम में उसका मैंने जिक्र कर दिया था एब्रोटेनम के सोखेपन में एक बात बतानी भूल गया एब्रोटेनम का सोखापन नीचे से शुरू होता है पाँव से और पहले टांगे सूखती हैं और पेट बड़ा रहता है सोखापन में अक्सर ये इलामत है बच्चों के पेट बाद फूले जा फूलते जाते हैं तो बाकी सारा जिसम सूखता जाता है लेकिन इस ऐसे बच्चे का जिसको एब्रोटिज्म की जरूरत है उसका उसके टांगों से सोखा शुरू होता है और आस्ते-आस्ते ऊपर चढ़ता है फिर पेट को छोड़कर फिर ऊपर छाती में और गर्दन और सर की तरफ मुंतकिल होता है इस दवा में में सारा जिसम इकट्ठा सूखता है ये एक और फर्क है इसका और उस दूसरे का नेट्रोम में, में उमूमन ऊपर से सोखापन शुरू होता है और नीचे उतरता है इसलिए ये बारीक बारीक लामते अगर पेश नजर रहें तो फिर समझ आएगी कि क्यों वैसी ही दवा है लेकिन बाद जगह काम करती है बाद जगह नहीं करती ऊपर तो से।, से सिर से नीचे की तरफ इसूजा की एक और बात है इसके बाद इसूजा के ज्यादा लंबा नहीं मैंने लेक्चर देना दो अहम बातें बतानी थी गर्मी से इसकी तकलीफ बच्चे की सिर की तरफ मुंतकिल होती है और बाद बच्चों के अंदर दिमागी खराबी होती है जिसकी वजह से उनको जिसमानी तकलीफ़ें होती हैं और तो अमूमन पेट की तकलीफें तो ऐसा बच्चा जिसके दिमाग में कोई नक्स हो उसकी बीमारियां जो पेट की तरफ मुंतकिल होती हैं उसमें एथूज़ा बहुत ही अहम दवा है क्योंकि ये पेट की बीमारी को भी दूर करेगी और दिमागी बीमारी को भी दूर करेगी वक्त लगता है उसमें कुछ लेकिन आजाद ठीक हो जाती है अगर दूसरा इलाज करके पेट की बीमारी दूर की जाए तो ऐसा बच्चा मुन फिर नीम पागल से पागल होना शुरू हो जाता है क्योंकि जिसमानी बीमारी खसूस मैदे का उल्टी करना या दस्त वगैरह जारी होना ये उसके उन मादों को निकालती है ये चीज़ जिनका दिमागों पर दिमाग पर बुरा असर पड़ता है बस याद रखें अगर दिमाग और पेट का ताल्लुक आपको दिखाई दे तो इथूजा को ना भूलें वरना ख़तरा है कि बाहिर आप जिसम ठीक कर रहे होंगे और फायदा पहुंचा रहे होंगे लेकिन दर हकीकत ज़्यादा गहरी बीमारी में उस बच्चे को धकेल रहे होंगे